नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल करण जी टेक्निकल में। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने रिलायंस जियो के फ़ोन में आईफोन की रिंगटोन डाउनलोड कैसे करें। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दे और इस वीडियो को लाइक कर दे। इसके लिए सबसे पहले आपको अपना नेट ऑन कर लेना है दोस्तों। फिर आपको अपना गूगल ओपन कर ले फिर आपको अपना गूगल ओपन कर लेना है दोस्तों। देखिए दोस्तों, हमारा गूगल ओपन हो गया है। फिर यहाँ पे आपको टाइप करना है बेस्ट वेब इन। आपको उसको सर्च कर देना है दोस्तों। आपको फर्स्ट वाले वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। ऑप्शन ऐसा पेज ओपन होगा दोस्तों। आपको यहाँ पे रिंगटोन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है दोस्तों। ऑप्शन ऐसा पेज ओपन होगा। आपको स्क्रॉल डाउन करना है दोस्तों। आपको जो भी रिंगटोन लेने पे कर, जैसे मैं आईफोन की रिंगटोन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ दोस्तों। आपको जो भी रिंगटोन अच्छी लगी उस पर क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे मुझे ये वाली अच्छी लग रही है, मैं इस वाले पे क्लिक कर देता हूँ दोस्तों। आपको इस पर क्लिक कर देने, आप सामने एक नया पेज ओपन हो गया है दोस्तों। स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ पे आपको डाउनलोड बटन पे क्लिक कर देना है दोस्तों। मैं बैक चला जाता हूँ दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये भी डाउनलोड हो गए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।